हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत स्कैनकोड में आपका स्वागत है। मेरे पास है शेरोलेट की सेल गाड़ी है, ये पेट्रोल वर्जन। इस गाड़ी में जो बेसिकली प्रॉब्लम है, मिसिंग प्रॉब्लम है। गाड़ी है ना गर्म होने के बाद थोड़ी मिसिंग कर रही है और क्लस्टर मीटर में है ना इंजन चेक लाइट ब्लिंकिंग करने लग रही है, अप डाउन कर रही है, आ रही जा रही है। तो पहले आपको दिखाता हूँ प्रॉब्लम, कैमरा को बैक करता हूँ। ये देखिए, देख रहे हो आप, देख रहे हो कैसे एकदम वाइब्रेट सी कर रही। देखिए आप पाइप लाइन पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। देखिए देख रहे हो, क्लियर हो जाएगा। चलिए हम स्कैन करते हैं, देखते हैं कि इसमें हमें क्या मिल रहा है। P0300 इंजन में स्पार्क डिटेक्टेड, शॉर्ट टू बैटरी। और P0302 सिलेंडर 2 में स्पार्क डिटेक्टेड, शॉर्ट टू बैटरी। दोस्तों ये जो शॉर्ट टू बैटरी दिखा रहा है ना, कभी कभी शॉर्ट टू ग्राउंड दिखा दे रहा है। अगर दिखा दे तो मैं आपको दिखा दूंगा, दोनों में दिखा दे रहा है, शॉर्ट टू ग्राउंड, शॉर्ट टू बैटरी दिखा दे रहा है। अब इसकी लाइव डाटा में चेक करवाता हूँ मैं आप। ये डाटा स्ट्रीम में जाके हम यहाँ से ले लेते हैं स्पार्क डिटेक्टर सिलेंडर 1 2 3 4। अब यहाँ पर देखिए, अभी नहीं दिखा रहा है। जैसे क्लस्टर मीटर में लाइट है ऐसे ऐसे आने लग जाएगा ना, इंजन चेक लाइट ब्लिंकिंग करने लग जाएगा, जैसे यहाँ पे ये दिखाने लग जाएगा। ये देखिए, देख रहे हो आप 3 नंबर सिलेंडर। और यहाँ क्लस्टर मीटर में देखिए, देख रहे हो ना, ये आ गया। अब फिर ब्लिंकिंग करने लग जाएगा, थोड़ी देर में करेगा तो दिखाऊंगा मैं आपको। यहाँ पे देखिए आप, देख रहे हो ना 3 नंबर सिलेंडर है, 200 कोड दे रहा है 2 नंबर का। सोच रहे हो 3 नंबर सिलेंडर कैसे मिस कर रहा है, क्योंकि इसकी जो फायरिंग ऑर्डर है ना शेरोलेट का अलग है। मैं आपको समझाऊंगा, फिर मैं देखता हूँ क्या मिल रहा है हमें इसमें। अब ये देखिए आ गया, देख रहे हैं ना आप, ब्लिंकिंग करने लग गया। और यहाँ पे भी देख लीजिए, दोबारा मैं क्लियर करवा देता हूँ आपको। देख रहे हो, अरे देखिए जो प्रॉब्लम है हमें यही है इस गाड़ी में। अब इसी प्रॉब्लम को हम डायग्नोस करेंगे। अब इसकी फायरिंग ऑर्डर मैं समझा देता हूँ मैं आपको, क्योंकि क्लियर हो जाए। क्योंकि इसके अंदर में दिखा रहा है 2 नंबर कोड, लाइव डाटा में दिखा रहा है 3 नंबर 1 2 फायरिंग ऑर्डर है इसकी। एक फायरिंग ऑर्डर के हिसाब से 1 नंबर सिलेंडर है, 2 नंबर सिलेंडर इसकी है, ये 3 नंबर सिलेंडर है और ये 4 नंबर सिलेंडर है। देख रहे हो ना आप, यहीं पे हम कंफ्यूज हो गए थे। लेकिन दोस्तों हमने कंप्यूटर निकाल चेक करा था, हमें कंप्लीट कर रखी है। लेकिन लाइव डाटा में क्या दिखा रहा है, 3 नंबर सिलेंडर दिखा रहा है ना। तो ये 3 नंबर सिलेंडर की है ना, मैं इसकी चेक करूँगा। बात समझ रहे हो ना, इसकी मैं इंजेक्टर की पल्स हो गया, प्लग हो गया, कॉइल हो गया, लीड वगैरह चेक करूँगा। आपको हो सके तो मैं इसको भी चेक करवा दूँगा, क्योंकि डाउट नहीं रहेगा कि इसके अंदर की कोड है 2 नंबर पर फायरिंग ऑर्डर है, इसकी 2 ये बन रहा है। तो यहाँ पर यही हमें यहाँ भी मिस कन्फ्यूज हो जाएंगे कि एक इसके अंदर बता रहा है 2 नंबर, लाइव डाटा दिखा रहे हैं 3 नंबर। लेकिन नहीं दोस्तों, 1 नंबर फायरिंग 1 है, 2 है, 3 है, 4 है। चलिए मैं फिर डायग्नोस करता हूँ, देखता हूँ कि इसमें क्या मिल रहा है, फिर मैं आगे आपको दिखाता हूँ। दोस्तों हमने जो स्पार्क प्लग है ना, ये 3 नंबर में से निकाल के 1 नंबर में डाल के देख लिया, फिर भी ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुआ। कॉइल भी देख के, कॉइल लीड भी चेक कर लिया, फिर भी सॉर्ट आउट नहीं हुआ। और ये जो देख रहे हो ना कॉइल, मैंने पहले बताया था आपको, इससे भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुआ। इंजेक्टर भी हमने एक्सचेंज करके देख लिया, यहाँ से 3 नंबर वाले इंजेक्टर को 1 नंबर में डाल के देख लिया, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम सेम है। इसकी भी हमने चेक कर लिया, फिर भी ये प्रॉब्लम सेम है कि गर्म होने के बाद है ना, कोई चीज़ गर्म हो रही है, उसके बाद इंजन चेक लाइट ब्लिंकिंग कर रही है, मिसिंग कर रही है गाड़ी। तो आपके एक बार पल्स चेक करवा देता हूँ, क्योंकि डाउट में रहोगे कि क्या होगा कि पल्स नहीं चेक रहा है। इसकी पल्स चेक करवा देता हूँ। ये ध्यान रखिएगा, इसकी 3 नंबर इंजेक्टर है। लाइव डाटा जो दिखा रहा है उससे हम चेक करेंगे, और इसके अंदर कोड दे रहा है उससे भी मैं चेक करवा दूँगा आपको। देख रहे हो, इसकी निकल करने लग रहा है, यानी सप्लाई भी हमारा सही आ रहा है। यही चेक करवाना था आपको। देखो गाड़ी कैसे मिसिंग मार रही है गाड़ी, देख रहे हैं ना आप, चेक करवा दिया आपको। दोस्तों हमने इसकी सप्लाई भी चेक करवा दिया 3 नंबर सिलेंडर की, जो लाइव डाटा में दिखा रहा था, और इसमें भी आ रहा है। मैंने सारा चेक कर लिया। अब एक चेक करूँगा तो लंबी वीडियो हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे हम फंस गए कहाँ पे, हमारे पास इंजन कंप्रेशन गेज नहीं है। तो इंजन कंप्रेसर गेज रहता था, कंप्रेसर इंजन का 4 सिलेंडर का चेक कर लेते। तो ये जो दिक्कत है, अब हेड के अंदर हम इस हेड को खोलते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें हमें क्या मिल रहा है। गाड़ी के किलोमीटर भी दिखा देता हूँ मैं आपको, कि गाड़ी कुछ दिन पहले मैंने डायग्नोस करा था, फिर आज आई थी हमारे पास में। तो आज मैं उनके पे जब हुए कहीं जाना था उनको, किलोमीटर क्लियर हो जाओ। देख रहे हो ट्रिप हो गई, ट्रिप हो रखी है, देख रहे हो ना, 97,100
81 किलोमीटर चली है। अब इसको टेस्ट ड्राइव मार्क में आपको दिखाऊंगा ज़रूर। 1 किलोमीटर ध्यान रहे आपको। ये देखिए हेड हमने इसकी खोल लिया। अब दिखाओ दोस्तों, जब हमने लिक्विड चेक करता सारे में से है ना ऑयल आ रहा है। जैसे हमने यहाँ से डाला ना डीजल, तो सारे से ऑयल निकल रहा है यहाँ पर। क्लियर होता होगा आपको। आप ये देखिए हमने ब्लॉक की सफाई कर दिया है बिल्कुल ओके। देख रहे हैं बिल्कुल चमक रहा है। अब हेड की दिखाता हूँ मैं आपको। अब हेड की दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, देख रहे हो ना आप। वाल दोस्तों बिल्कुल ही डाउन था इसके। वाल हमने कंप्लीट चेंज हुआ है, नया डला है इसमें। ये देखिए हमने सारा काम कंप्लीट कर दिया है, फिटिंग कर दिया है यहाँ पे ओके। बिल्कुल ऐसे जेड तक की जो फिटिंग होती है हमारी कंप्लीट, सीन्स वगैरह की सारी चीज़ कर दी हमने यहाँ पे फिटिंग। देख रहे हो आप, टोटल फिटिंग हो गया। अब इस गाड़ी का मैं स्टार्ट करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि मिसिंग हमारी गई कि नहीं गई। चलिए अब गाड़ी स्टार्ट करता हूँ मैं। देख सकते हो आप, देख रहे हो इंजन चेक लाइट भी चला गया। अब गाड़ी के किलोमीटर भी देख सकते हो ना, हमने चला के लाया है अभी। देख रहे हो आप, कन्फर्म हो गया होगा 97,191। पहले कितना थे आपको बताया था मैंने कि इसको ट्राई मार के फिर मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए यहाँ पर करके दिखाता हूँ। ये देखिए, देख रहे हो आप 1% भी मिसिंग इसमें नहीं है। जो मिसिंग थी दोस्तों, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है। देख रहे हो गाड़ी स्टार्ट है। देखिए इसमें देख रहे हो पाइपलाइन पे देखिए थोड़ा भी ऐसे नहीं काँप रही है। चलो मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपने देखा इस वीडियो में हमने इस प्रॉब्लम में कैसे सॉर्ट आउट किया है, स्टेप बाय स्टेप चेक किया है। ये दोस्तों सर घुमा दिया था बिल्कुल। थोड़ा टाइम तो लगा हमें चेक करने में, लेकिन इसको मैं टाइटल में रखूँगा सर घुमाने वाला मिसिंग। हकीकत में आप चेक करोगे देखोगे तो सर घुमाने वाला ही मिसिंग बता रहे हो कि कोड दे रहा है किस चीज़ का, लाइव कोड दे रहा है किस चीज़ का, लाइव डाटा किस चीज़ का दे रहा है, और ऊपर से मिसिंग कर रही है। कभी ठीक हो जा रही है, कभी गर्म होने पर हो रही है। तो अगर ये लग रहा है कि यूट्यूब पे हमारी पहली वीडियो होगी जो मिसिंग की, आज मैं बहुत खुश हूँ इस बड़ी प्रॉब्लम को हमने सॉर्ट आउट करके। अगर आपको वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन दबा दे, ताकि ऑटोमोबाइल से रिलेटेड जो कोई छोटे मोटे वीडियो बनाऊँ जो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच पाए। फिर मिलते कोई अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच।